हेलो गाइज, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ केतन व्लॉग्स। एंड गाइज आज की वीडियो हमारे रहने वाली है 2020 Hyundai i20 पे। सो गाइज Hyundai i20 ऑल ओवर इंडिया के डीलरशिप्स यार्ड में पहुंच चुकी है एंड इसकी जो लॉन्चिंग है वो एक्सपेक्ट करी जा रही है 5 नवंबर पे। गाड़ी में आपको 8 कलर ऑप्शंस मिलते हैं, जिसमें से 2 ड्यूअल टोन कलर ऑप्शंस हैं। एंड जो फर्स्ट कलर ऑप्शन है वो है पोलर वाइट, सेकेंड कलर ऑप्शन टाइफून सिल्वर, थर्ड कलर ऑप्शन टाइटन ग्रे, फोर्थ कलर ऑप्शन मेटेलिक कॉपर, फिफ्थ कलर ऑप्शन स्टारी नाइट एंड जो सिक्स कलर ऑप्शन रहने वाला है हमारी गाड़ी का वो रहने वाला है फेरी रेड। सो गाइज ऐसे कुछ आपको 6 सिंगल टोन कलर ऑप्शंस मिलने वाले हैं एंड जो 2 ड्यूअल टोन कलर ऑप्शंस है वो है पोलर वाइट विद ब्लैक रूफ एंड फेरी रेड विद ब्लैक रूफ। एंड अभी आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं इंडियन स्पेक मॉडल ऑफ Hyundai i20। सो आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर। एंड गाइज Hyundai i20 अगेन आपको 3 इंजन ऑप्शंस के अंदर मिलेगी, जो कि सेम वेन्यू एंड Hyundai वर्ना के अंदर आते हैं। एक तो 1.2 लीटर का वीटी कापा पेट्रोल इंजन, सेकंड इंजन ऑप्शन 1.5 लीटर का डीजल इंजन एंड एक थर्ड इंजन ऑप्शन है 1.0 लीटर का GDI टर्बो पेट्रोल इंजन। सो गाइस ये आपको गाड़ी 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन में तो मिलेगी मैनुअल गियर बॉक्स के साथ, एंड डीजल इंजन जो है 1.5 लीटर का उसमें आपको मैनुअल एंड ऑटोमेटिक का दोनों को ऑप्शंस मिलेंगे, CVT ऑटोमेटिक गियर बॉक्स। एंड जो थर्ड हमारा पेट्रोल इंजन है 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, उसमें आपको DCT 7 स्पीड का DCT गियर बॉक्स प्रोवाइड करवाया जाएगा। सो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं गाड़ी जो है वो पूरी टोटली डिफरेंट है ओल्ड करंट i20 से। सो गाड़ी में आपको काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश ड्यूअल टोन एलॉयज दिए गए हैं, प्रोजेक्टर LED हेडलैम्प्स दिए गए हैं, प्रोजेक्टर फॉग लैम्प्स दिए गए हैं। बस उसके अंदर जो हेलोजन बल्ब्स मिलेंगे, आपको LED बल्ब्स नहीं मिलेंगे। सो गाइज न्यू Hyundai i20 की प्रोडक्शन जो है Hyundai के चेन्नई प्लांट में स्टार्ट हो चुकी है इंडिया के अंदर एंड फुल फ्लो के साथ प्रोडक्शन स्टार्ट हो चुकी है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, जो इसकी 5 नवंबर एक्सपेक्ट लॉन्च की डेट बताई जा रही है वो जहाँ तक है 5 नवंबर तक गाड़ी जो है लॉन्च हो जाएगी एंड प्रोडक्शन जैसा कि मैंने आपको बताया फुल फ्लो में चल रही है चेन्नई प्लांट में Hyundai के। गाड़ी में आपको ऐसी कुछ न्यूली डिज़ाइंड फ्रंट हेडलैम्प्स एंड टेल लैम्प्स मिलेंगे रियर के अंदर। रियर जो है काफ़ी ज़्यादा प्यारा रखा गया है गाड़ी का एंड एलॉयज एंड रियर लुक आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं गाड़ी की राइट नाउ करंटली जो चल रही है इमेज। गाइज ये तो आप सबको पता ही होगा, जो Hyundai i20 है वो प्रीमियम हैचबैक मानी जाती है, प्रॉपर ओवरऑल हैचबैक सेगमेंट के अंदर प्रीमियम कार मानी जाती है सबसे ज़्यादा। एंड मेरे हिसाब से ये है भी सही प्रीमियम एंड ये 2015 में इंडियन कार ऑफ द ईयर का अवार्ड भी इसे मिला ही है गाड़ी को। काफ़ी ज़्यादा बढ़िया गाड़ी है, आप लोग देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। जो 2020 Hyundai i20 है उसमें आपको टोटल 4 वेरिएंट्स मिलते हैं, जो कि मैग्ना है वो बेस वेरिएंट रहेगा, उससे ऊपर स्पोर्ट्स, उससे ऊपर एस्ट्रा एंड टॉप एंड वेरिएंट रहने वाला है एस्ट्रा ऑप्शनल। एस्ट्रा ऑप्शनल में आपको सारे टॉप मॉडल वाले फीचर्स मिलेंगे, जैसे कि सनरूफ, वायरलेस चार्जिंग, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, नई Hyundai कार कनेक्टिविटी फीचर्स जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। ब्लू लिंक टेक्नोलॉजी के साथ आपको कनेक्टेड कार फीचर्स मिलेंगे गाड़ी के अंदर एंड LED प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स वगैरह आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। एंड जो बेस वेरिएंट है उसकी जो प्राइसिंग एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम वो 5.5 लाख to 6 लाख स्टार्टिंग कर रहे हैं Hyundai i20 की प्राइसिंग की एक्स शोरूम। एंड टॉप मॉडल की प्राइसिंग हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 9.5 लाख to 10 लाख के नियर अबाउट एक्स शोरूम प्राइसिंग एक्सपेक्ट की जा रही है गाड़ी की बेस एंड टॉप मॉडल की। तो गाइस प्राइसिंग वगैरह आपको बता दिया है। एक्स्ट्रा ऑप्शनल में आपको गाड़ी के अंदर 10.25 इंचज़ का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा विद कनेक्टेड कार फीचर्स एंड ऑल, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया। तो गाइस गाड़ी के बारे में लगभग आपको सारा कुछ बता दिया है। आई होप आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। होप आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी, लॉन्च डेट, प्राइसिंग एक्सपेक्टेशंस एंड ऑल। सो गाइस Hyundai i20 की डिटेल वॉक अराउंड रिव्यू के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जल्दी आपको सेम डे वॉक अराउंड रिव्यू मिलेगा जिस दिन कार लॉन्च हो जाएगी। सो गाइस सब्सक्राइब द चैनल एंड प्रेस बेल आइकन फॉर लेटेस्ट अपकमिंग वीडियोस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो गाइस मीट यू इन द नेक्स्ट व्लॉग।